60 ईयर से जो काम सिर्फ पेंडिंग में था, अब इंडिया ने उसे रियलिटी में बदल दिया है। अपना खुद का एक मिलिट्री एयरक्राफ्ट C295 इंडियन एयरफोर्स के बाद अब नेवी और कोस्ट गार्ड भी यूज करेंगी ये पावरफुल एयरक्राफ्ट। C295 एक मल्टी रोल प्लेन है जो सोल्जर्स को ट्रांसपोर्ट करता है, इंजर्ड को रेस्क्यू करता है और सी मिशन तक को ऑपरेट कर सकता है। पहले ये एयरक्राफ्ट स्पेन से मंगवाया जाता था, लेकिन अब ये भारत में ही बनेगा और मेंटेन भी यहीं पर होगा। एंड टोटल 15 एयरक्राफ्ट का ऑर्डर दे भी दिया गया है, 9 एयरफोर्स के लिए, 6 नेवी और कोस्ट गार्ड के लिए। वेल, ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी हो देन डोंट फॉरगेट सब्सक्राइब, ऑल्सो डू लाइक।